लानत भेज दें दूध के काम पर। और नेस्ले को मौका मिल गया है कि यहूदी आकर हमारी नस्लों को तबाह करें, कि एंड्रो के नाम पर तबाह करें हमें, क्योंकि वार्नर बेच रहे हैं हमें ये लोग। और जो वहाँ कुत्ता नहीं पीता दूध इनकी यूरोप में, वो हमें पिला रहे हैं। तो बहरहाल हमने इसका मुकाबला, सबसे पहले मैंने एक फोरम पर कहा दोस्तों को, फार्मरों को, मैंने कहा भाई एक ही रास्ता है कि अब पानी मिलाना भी बेबरकती हो जाएगी, भैंस पे बीमारी आ जाती है, अकीद है लोगों का कि जो पानी मिलाता है उसकी भैंसें मर जाती हैं। मैंने गाय बढ़ाया जाओ, 10% गाय डाल दो तो एवरेज सही हो जाएगी। तो गाय दूध ज़्यादा देती है बनस्पत भैंस के, ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा देती है बाद अच्छी गायें। अब ये हालत है कि गवर्नमेंट ने अपनी रेट नहीं छोड़ी है कि हमने तो इतने के बेचने देना है, चाहे 60 रुपये से डॉलर 140 का हो जाए। हमें जो इंग्रेडिएंट खिलाने पड़ रहे हैं उसके डेयरी फार्म के, इसमें बहुत सारे इंपोर्टेड आइटम भी हैं। सबसे बड़ी आइटम है पाम खली, वो खिलानी पड़ रही है सबको मजबूरन, हर डेयरी फार्मर को। क्योंकि हमारी जो बिनोलर की खल थी, ये कॉटन सीड केक था, उसमें तो इतना स्प्रे हो गया है कि वो अगर किसी जानवर को 6 किलो खिलाया जाए खली, 15 दिनों मर जाएगा। इतनी पेस्टिसाइड की जहरीली स्प्रे हो रही है हमारी कॉटन की फसल पर। तो एक ये पाम खली मंगानी पड़ रही है, और दालों की वेस्टेज ये आ रही है वहाँ से, दूरी वगैरह से, मान वगैरह से, और बहुत सारी चीज़ें इंपोर्टेड, मेडिसिन सारी इंपोर्टेड ऑलमोस्ट, कुछ यहाँ बन रही है। लेकिन दूध का रेट गवर्नमेंट ने वही अभी तक 94 का बेच सकते हैं, 89 का रेट हमें दिया, 87 का। हालात के साथ गवर्नमेंट नहीं चल रही है। अभी ये हालत है कि 50 गाय और 50 भैंस के फार्म बहुत खुल गए सर्वाइव करने के लिए, मजबूरी, और हमारा दिल नहीं है कि हम आधा गाय आधा भैंस दूध बेचें। लेकिन बहरहाल हल यही है। तो बहरहाल बहुत बिजनेस में अगर लिहाज से देखा जाए तो प्रॉफिटेबल है, वक्त के साथ चला जाए और इसमें दूसरी शाखें निकाली जाएं। अगर आपका डेयरी फार्म है 100 का है या 50 का है या 200 का है या 500 का है, साथ में आपने 25-30 बछड़े या गाबे ईद के पाल लिए, कुछ बछड़ियाँ पाल ली जो ब्रीडिंग के लिए अच्छे से, अपनी गायों में अच्छे सीमेंट, अच्छे एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करके उसके बच्चे पैदा करके आपने उसको पाल लिया, तो ये इजाफी आमदनी और खामोश इनकम होती है जो आपके चलकर बहुत फ़ायदा पहुँचाती है। मैंने 2009 में 500 एम्ब्रियो इंपोर्ट किए गवर्नमेंट ऑफ सिंध से मिलकर। 500 ईफर मैंने दी उन्हें, जो पहले पेट लगने वाली होती है, ईफर उसको कहते हैं। और 500 एम्ब्रियो रखे गए। अमेरिका के जेनेटिक साइंस में अमेरिका दुनिया का नंबर 1 है। हमें पाकिस्तान में ऑस्ट्रेलिया के गुण गाए गए हैं। ऑस्ट्रेलिया 28वें नंबर पर है डेयरी में दुनिया में, और जेनेटिक साइंस में अमेरिका दुनिया का इस वक्त नंबर 1 है। अगर 100 बुल दुनिया में इनाम याफ्ता बनते हैं, 100 बुल, जैसे टॉप 10 गाने होते हैं, जिस तरह टॉप 10 100 बुल होते हैं, उसमें 93% अमेरिका के होते हैं, 7% में जर्मनी, फ्रांस, स्विट्ज़रलैंड, कनाडा, इसराइल ये होते हैं। तो हमने अमेरिका से इंपोर्ट की ये एम्ब्रियो बेस्ट कंपनी से, वर्ल्ड वाइड शायद से, और यहाँ उसको एम्ब्रियो उसको कहते हैं जो 7 डे बेबी, माँ बाप का नुत्फा। अगर अमेरिका में कोई सालाना 15,000 लीटर दूध देती है गाय सालाना 305 दिन में, तो उसमें उसी गाय में हाई क्लास गाय कहते हैं उसको, उसमें बेहतरीन गुल का बीज रख के 7 दिन बाद उसको निकाल लिया जाए बच्चा दानी से, तो वो एम्ब्रियो कहलाता है 7 डे बेबी। वो हमने इम्पोर्ट की फ्रोज़न शक्ल में 190 माइनस फ्रोज़न में, और यहाँ अपनी देसी जितनी ईफर्स थी हमारे उसमें हमने उसको ट्रांसप्लांट किया। पूरी दुनिया में 40-42% रिजल्ट आता है उसकी इस टेक्नोलॉजी का। हमारे पास भी तकरीबन ऑलमोस्ट 42% रिजल्ट आया, और वो 100% ट्रू कॉपी यहाँ पैदा हो गई जो अमेरिका में है। उसको हमने बड़ा किया बुल को, उससे सीमेंट प्रोडक्शन यूनिट बनाया और सीमेंट अपने हो रहे हैं।
सबसे बड़ी बात फ़ायदा ये हुआ कि मैं यूएस से गया था 2003 में शॉर्ट ट्रेनिंग कोर्स में, 27 दिन का शॉर्ट ट्रेनिंग कोर्स था। तो वहाँ मेरे जहन में ख्याल आया था कि हम जो गाय में बीज रखते हैं, या सीमेंट बोलते हैं उसको, वो होता है सीमेंट विस्कॉन्सिन सिटी से ज़्यादातर प्रोड्यूस होता है। विस्कॉन्सिन में -20 -40 तक सर्दी होती है। वो उधर के बुल का सीमेंट पाकिस्तानी 40 सेंटीग्रेड में सक्सेस बहुत कम होता है। अगर वो भी जाए तो वो पैदा होते ही सर्दी में भी गर्मी उसको लग रही होती है। तो मैंने उसका ये हल उधर साइंटिस्ट से पूछा। उधर एक बात यहूदियों में अच्छी है जो मुसलमानों में नहीं है, वो बताते हैं, छुपाते नहीं हैं। मुसलमान अपने साथ लेके सारा का सारा फिर हुक्मा, वो बात को फैलाते हैं, छुपाते नहीं हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई ये हल, एक ही हल है आपके पास। और मुझे वहाँ मैंने कैंसास यूनिवर्सिटी में इनके कोर्स में 3 गलती निकाली थी, आप बच्चों को गलत पढ़ा रहे हो। तो 8 दिन बेस्ट चली उनकी, फिर उन्होंने मान लिया कि वाकई हमारी भूल है, और अमेंडमेंट की गई। मुसलमान तो 100 साल में नहीं मानता, अगर मेरे को बोलता है गलती है तो। ये मेरी यकीन है, हम जिद्दी लोग हैं, तो सुनने के लिए, समझने के लिए भी तैयार नहीं है। तो उन्होंने मुझे उस टाइम का उधर का यूनिवर्सिटी का $3200 का सबसे बड़ा इनाम था, वो मुझे $3200 सुबह वाइस चांसलर ने बुला के दिए अपने रूम में। और वहाँ का आप इधर नेशनलिटी चाहते हो, विदिन 24 आवर 4000 हेक्टेयर ज़मीन देते हैं पेंसिल्वेनिया स्टेट में, और 2.5% पे कितने $1 मिलियन चाहिए, खाली फॉर्म भर लो सर। मैंने कहा आपकी बहुत मेहरबानी, आपने मुझे ऑफर की, लेकिन मैं उधर ही खुश हूँ। मेरी उस वक्त उम्र थी 48। मैंने कहा यहाँ सेट होंगे 10-12 साल लगेंगे, तब तक आखिरी अशरा आ जाएगा। तो मैं तो लानत देता हूँ, मैं अपने मुल्क में ठीक हूँ। मैंने उसको सॉरी करके वापस कर दिया उसको। हाँ, इंडियन एक 2 लड़कों ने ली नेशनलिटी। दरअसल वो हमने यहाँ सीमेंट प्रोडक्शन यूनिट बनाया, उसका फ़ायदा ये हुआ कि वो जो एम्ब्रियो था वो यहाँ के माहौल में, यहाँ के मौसम में हमारी लोकल गाय के अंदर परवरिश पाया अंदर। उसका तरीका ये होता है कि एक गाय जब हीट पे आती है रिफर, तो उसको जैसे 7 दिन की बेबी होती है एम्ब्रियो, 6.5 दिन की, उस 6.5 दिन बाद उसमें इंसेमिनेशन किया जाता है एग्जैक्ट टाइम पर, ताकि उसके बच्चा जाने में मुंह खुले और आगे वो सक्सेस हो जाए। तो ये यहाँ के क्लाइमेट में पैदा हुए बच्चे, 100% कॉपी वही थी, एक बाल फर्क नहीं है उनकी। मेरे पास हैं बहुत सारे लोग, लेकिन पैदा यहाँ हुए तो यहाँ के क्लाइमेटाइज हो गए। वो यहाँ का अफ्लाटॉक्सिन वाला राशन भी खा लिया उन्होंने, माइक्रोटॉक्सिन वाला राशन भी खा लिया, और गटर का पानी भी पी लिया हमारे जो मिक्स वाला आ रहा है हमको। आपको सुन के हैरानगी होगी कि कलरी लेक जो कराची को पानी सप्लाई करने का बहुत बड़ा सोर्स है, इसमें हैदराबाद की 1 करोड़ की आबादी का गटर का पानी मिलता है। कॉफी इंडस्ट्री एरिया का पूरा, टेंडरी का और पेपर मिल का, गत्ते की मिल है, सरफ पाउडर की मिल है, उसका इतना काला पानी होता है जैसे तारकोल जा रहा हो। वो भी केबी फीडर में गिरता है, वो कल्ली लेक में आके गिरता है, फिर कराची को सप्लाई होता है। तो ये जो हमारे हेपेटाइटिस और कैंसर और जो बढ़ रहे हैं, हर चीज़ 8वां आदमी हेपेटाइटिस में और 6ठा आदमी कैंसर में, और तो इसकी बहुत बड़ी रीज़न ये भी है। हालांकि हाई कोर्ट ने इसको कितनी बार कहा है कि ये कॉफी इंडस्ट्री वाले ना डालें नहर में पानी के, लेकिन एक बार भी अमल नहीं हुआ। इंजीनियर वहाँ का, एजुकेशन के इंजीनियर पैसे पकड़ के, 17 फुट का गेट है, कभी गुजरना हो वहाँ से, कॉफी इंडस्ट्री एरिया की जो वेस्टेज निकलता है, 17 फुट का लोहे का गेट है, वो खराब पड़ा हुआ है 10-20 साल से, तोड़ के पानी, उसमें से 17 फुट का पानी 2.5 फुट बाई 17 फुट का जा रहा होता है 24 घंटे तालाश्या पानी। तो बहरहाल वो सब माहौल में वो पले इधर, उससे भी जो बीज ले रहे हैं वो बहुत ज़्यादा सर्वाइव भी कर रहे हैं, और वो उनमें गर्मी जो मनाने की सकत थी, वो क्या कहते हैं, इम्यून पावर उसका बढ़ गया गर्मी के लिहाज से। तो उसकी वजह से हमें 20-30 लीटर वाले, 40 लीटर वाले दूध वाली बछड़ियाँ भी मिलने लगी, और कोई मुश्किल नहीं है कि हम उसको आगे ले जाएं। लेकिन ये थोड़ा सबर आजमा काम होता है, तहकीक में सालों साल लग सकते हैं, हलवा नहीं है उठा लिया। मुझे
9 साल 10 साल लगे तो जाकर मैं ये एम्ब्रियो मंगा के बच्चे पैदा करके जब 2.5 साल के हुए उसके बीज लेके उसके बाद जो बच्चियाँ पैदा हुई 1.25 साल में, तो 5-7 साल मामूली बात है, इतने लग गए। लेकिन चलो मेरा एक जहन में था कि ये करना चाहिए, ये ज़रूरत है पाकिस्तान की। मैंने किया, कामयाब हो गया, सक्सेस स्टोरी है। म्युनिसिपल गवर्नमेंट को भी दिए, उसने भी सीमेंट बना कर बहुत देश। लेकिन हमारे ये मैंने देखा कि इतनी मेहनत के बावजूद और इतने खर्चे के बावजूद वो हम लोग शोर नहीं मचा सके कि जो हर फार्मर को पता चल गया और वो सब फ़ायदा उठाएं। इसकी बहुत कमी है हमारे पास, फॉरम ही कोई नहीं है कि रियल फार्मर तक पहुँचे। अभी एक एलोफाइट नाम का कराची यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर अजमल साहब ने पौधा जिसमें PhD की, जिसमें मास्टर साइंस की, तो वो दुनिया से इनाम पा रहे हैं। पाकिस्तान में एक भी फार्मर को एलोफाइट का नाम ही नहीं पता है। तो मैंने उसको कहा कराची यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा। मैंने कहा आप रिसर्च पर करोड़ों डॉलर लगा रहे हो, जब मुझ जैसे फार्मर को भी पता नहीं था आज तक। आपने पता नहीं 9 साल पहले किया है। मैं तो बड़ा अलर्ट रहता हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता तो मैं गारंटेड कहता हूँ कि किसी को भी नहीं पता है सिंध के अंदर फार्मर। तो खुदा के वास्ते इसको अगर करते हो कोई चीज़ फायदेमंद चीज़ें तो उसको पब्लिश करो, कुछ ना कुछ करो, कोई आगे पहुँचाओ ताकि उसका मल्टीपल फायदा हो। और ये जो एलोफाइट घास है जानवर के खाने का, वो खारे पानी में होता है, खारी ज़मीन में हो जाता है। सबसे बड़ी खूबी ये है। अभी ये इसकी कोई बिल्किस नाम है उनका साइंटिस्ट का, कराची यूनिवर्सिटी की, वो चाइना में तकरीर करने गई थी अगले हफ्ते सेमिनार में। तो वहाँ इसको बहुत पजीराई मिली, क्या बहुत बढ़िया आपकी रिसर्च है और आपने ये खारे पानी पर, समंदर के पानी पर भी हो जाता है इवन ये घास। तो ये सब इतना हमारे रेगिस्तान को घर को इतना फायदा पहुँच सकता है, हमारी सोच से बाहर है। लेकिन वही कमी के अपना फायदे सब ले लिए उन्होंने, अजमल साहब ने, प्रोफेसर ने। आगे का ध्यान नहीं है कि आगे किस तरह डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, किस तरह लोगों को दिया जाए। बहरहाल डेयरी फार्म एक बड़ा मेरे हिसाब से अच्छा शोबा है, लेकिन जिसके पास फुल टाइम हो और पैसे भी ठीक ठाक हों, आपको बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए तो 1.5 लाख की तो भैंस हो गई है, 100 भैंस के लिए भी 1.5 करोड़ चाहिए मिनिमम, 1 करोड़ और चाहिए। 100 भैंस का शुमार कुछ नहीं होता, लेकिन बहरहाल तब भी 2.5 करोड़ चाहिए उसको। तो लेकिन टाइम बहुत मांगता है। अल्लाह ने अगर 24 घंटे बनाए तो आप 26 घंटे काम करना पड़ेगा स्टार्ट 2 साल। इसके बाद भले आप समझते हैं, बाद में फिर कम टाइम दे तो मसला नहीं है। तो जो भी आना चाहे इस फील्ड में, खुली फील्ड है और ये एक जिहाद भी है यहूदियों के। हमारा समझो, हमें नस्लें और टी वाइटनर पिला पिला के हमारी कौम को बीमार किया जा रहा है। हमारी तरंग बेच रहा है हमारा जो एंग्रो, वो टी वाइटनर दूध ही नहीं है। हमारे सर्जनों को नहीं पता है, डॉक्टरों को, सर्जनों को छोड़ दो, आवाम को माफ़ कर दो, उसको बेचारे को बजाय ले लो। तो 8 लाख दूध 26 लाख लीटर दूध बेच रहा था तरंग, जो दूध नहीं है। टी वाइटनर लिख रहा है अब तो, जस्टिस शाकिर मिसाल के बाद वो लिखना कहीं मजबूर हो गए कि टी वाइटनर बड़ा बड़ा लिख रहे हैं। लेकिन हमारी कौम इतनी बेवकूफ़ है। फिर आज कल की सेल उसकी 8 लाख लीटर थी तरंग की, टी वाइटनर। मुसलमान जायके के लिए अपने आप को भी मार सकता है, जहर भी पी सकता है। तो टी वाइटनर के लिए थोड़ी सी होनी चाहिए। और ये हमारी डेयरी इंडस्ट्री के लिए जहर है। वो टी वाइटनर की बेस क्या है? दुनिया दूध नहीं पीती, लगभग चीज़ खाते हैं। बोलते हैं किलो दूध पीने से बेहतर है 100 ग्राम चीज़ खा लें, किलो का उसमें तवानाई मिल जाती है। तो पनीर खा लेते हैं। वो पनीर निकालने के बाद जो मीठी छाछ बचती है उसको वे कहते हैं, उसका पाउडर बना देते हैं। हमारे इसके बाद वो तो देखो उनका तो कसूर नहीं है, जो यहूदी हैं या जो भी बाहर से बेचते हैं। वो लिखते हैं कि इस पर वे पाउडर वेटनरी यूज ओनली, चले इतना बड़ा बड़ा लिखा होता है, वेटनरी यूज ओनली। ये जानवरों की फीड में इस्तेमाल होगा, चाहे कोई भी जानवर हो। हमारे इधर भाई लोग उसमें सर्बिटोल, मोलासिस और ना जाने घी लगा कर फेंटी लगाते हैं, उसी पाउडर को गल को वापस दूध बन जाता है। इसको कहते हैं टी वाइटनर। और उसमें 5-7 केमिकल भी होते हैं, फार्मलिन और हाइड्रोजन पेरोक्साइड और अलग जाने क्या क्या, ताकि वो 6 महीने दूध बर्फ नहीं पड़ेगा। और अगर ओरिजिनल दूध की निशानी है मैक्सिमम 4 घंटे के अंदर उसमें फट जाना चाहिए, मैक्सिमम, वो ओरिजिनल दूध है। अगर कोई और सबसे बड़ी निशानी तरंग को आप या नस्ले के दूध को किसी कुत्ते के आगे रखे नहीं पिएगा, वो सूंघ के छोड़ देगा उसको, जिसमें केमिकल की बू आ रही है, इंसान को नहीं आती।
और एक बड़ा दिलचस्प हमारे फार्म पर वाक़या हुआ। लड़का था 7-8 साल का, अपने माँ बाप के साथ आया, तो मैंने उनको चाय दी, बच्चे को दूध भर दिया गिलास का, तो मैंने चलो पिएगा आधा गिलास, उसने 2 सिप लगा के छोड़ दिया। हैरान, मैं भी हैरान, उसका बाप भी हैरान। बच्चा आगे चला गया, तो मैंने इसके वालिद को पूछा कि फिर मैंने दूध का गिलास उठाया, मैंने शायद लग गया है दूध वो पतीले में, बिल्कुल सही था, नहीं लगा था। तो मैंने कहा ये बता रही क्या बोल रहा था बेटा? बोला उसको, बोला पापा ही खा रही है। मैंने कहा तेरे कोई कार्य? बोला नहीं तो नहीं है। मैंने कहा तुम घर में दूध कौन सा पीते हो? बोला हम नेस्ले पीते हैं। तो वहाँ से मेरे घूमना शुरू हुआ दिमाग के। मैंने कहा क्या चक्कर है, इसको ओरिजिनल दूध में ही खा रही है, प्योर भैंस का दूध है, गाय का मिक्स भी नहीं था उसमें। तो मैं अपने दफ्तर के लिए गाय का मिक्स नहीं करता हूँ, जो चाहे मेहमान चाय पीते हैं उससे। फिर मैंने डॉक्टरों से पूछा, अपना जो नेस्ले में है बड़े बड़े सारे यार दोस्त ने घूम फिर के कहना कैसे लाइन निकल आती है, इसलिए मतलब नेस्ले का सादा मिल्क जो है वो भी स्लाइटली वेनिला फ्लेवर्ड है, ज़्यादा नहीं, स्लाइटली। वो बच्चा जो 8 साल का था वो वेनिला ढूंढ रहा था भैंस के दूध में, वेनिला फ्लेवर्ड, उसको ता हयात नहीं मिलेगा और वो जिंदगी भर ओरिजिनल दूध नहीं पी सकेगा, उसको ही खाएगी। तो ये यहूदियों की चाल है और ये हमारी पूरी नस्ल को काबू कर चुके हैं। अल्लाह हम पर रहम करे। और ये क्या पिलाएंगे आपको, ये हमको ये अल्लाह ही जानता है। मुसलमान यहूदी मुसलमान का दोस्त नहीं हो सकता, ये तो कुरान का हुक्म है। हम खामोश के पीछे चलते हैं। और ये दोनों कमाने आए हुए हैं गिरोह या नस्लें, जो हमारी भलाई के लिए नहीं आए खुदा मेरा। तो लोगों को अकल होनी चाहिए, लोग थोड़ा शऊर पैदा करें, थोड़ी सी अपनी जान का ख्याल करें, अपने बच्चों पर रहम करें। उसको तो नहीं पता करीब के 7-8 साल को, उसको तो आपने मार दिया, उसको 2 नंबर दूध पिला के, वो क्या क्या बेचारा क्या जिंदगी जिएगा और क्या सेहत पाएगा वो। मेरे ख्याल में नस्ल कुशी है ये इस शक्ल में। 26 लाख लीटर दूध बेच रहा है नेस्ले, इंग्रो भी तकरीबन इतना ही पहुंच जाएगा, 8 लाख तरंग बेच रहा है। और ये हमारे फार्मों के लिए बड़ी एक हार्ड है कि हम उनसे मुकाबला नहीं कर पाएंगे हम। फिर की दुनिया में ये इतना ये वे पाउडर इतना ज़्यादा प्रोडक्शन है कि इनको समंदर में फेंकने की इजाज़त भी नहीं है। ये हम जैसे मुल्कों में चला देते हैं, इंडिया जैसा मुल्क भी अलाउ नहीं करता है, और हम जैसा ही है। इंडिया में एक भी व्यक्ति पार्टनर नहीं है, यूएसटी बिल भी शायद नहीं है, एक आध ब्रांड है शायद भी। यहाँ तो पूछने वाले कोई नहीं, यहाँ हमारा तो लावारिस मुल्क है और पायलट के बगैर जहाज चल रहा है, कोई डिपार्टमेंट जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है। उठना पड़ेगा थोड़ा लोगों को, थोड़ा अवेयरनेस हो। हम खुद ही मुकाबला करने जब नहीं हमारा उपकरण बेगरत हो गए तो हमको होश में आ जाना चाहिए। हम तो कर सकते हैं ना अपनी तरफ से। हमने भी बात करनी से, लेकिन बात हो रहा, हमने भी एक अपने फार्म के दूध का ब्रांड नेम निकाला है, पेस्चराइज सॉरी, खाली ठंडा किया हमने। और गाय का दूध अलग किया, भैंस का अलग किया और दही अलग दी है। अभी कोशिश है हमारी, अल्लाह करे लोग अप्रिशिएट करेंगे तो बिस्मिल्लाह, नहीं तो हम वापस बंद कर देंगे। प्योर नेस्ले, जिसमें आपको टीवी में 4 बिलियन रुपए, नेस्ले का 4 बिलियन का बजट है एडवर्टाइजमेंट का। शरीफ आदमी तो नहीं कर सकता 4 बिलियन रुपये, कोई भी। इंगूर का भी इतना ही होगा, 6-7 अरब रुपये। सारा दिन नाचती है दवाई थे, तरंगी तरंग है। और हम हमारे जहन को काबू कर लिया उन लोगों ने उस चक्कर में। 24 घंटे सुबह 9:30 से लेकर 2:30 बजे तक तरंगी तरंगे नाचता नजर आएगा आपको देखना। तो बहरहाल वो सवाल जब पूछ रहे तो मुझसे पूछें, मेहरबानी आप। ये जो सवाल शुरू होगी सर, एक सवाल आपका ये था कि कोई, जैसे आपने कहा 100 भैंसों का आपने एक मॉडल बनाया कि भाई 1.5 करोड़ रुपए की भैंस आएगी और 1 करोड़ रुपए रहेंगी कंसेस का। थोड़ा उसको और डिस्क्राइब कर दें, और उसमें रिटर्न क्या आएगा। कोई आदमी 2.5 करोड़ रुपए लगा रहा हो तो उसको बचत क्या है, यानी ये अगर एक फिजिबिलिटी उसकी शॉर्ट टर्म फिजिबिलिटी मेजर एक्सपेंसेस उसके, ये ना, ये कोई लूम नहीं है, ना टेक्सटाइल है, ना कोई मशीन के प्रोडक्ट है, इसलिए विजिबिलिटी बनाना इसमें बेवकूफ़ी है। ना आपको राशन का पता है कि राशन किस भाव मिलेगा। अभी 3 महीने पहले हरा चारा ग्रीन पाउडर 350 रुपये मन था, और जो व्हीट स्ट्रो गंदम का भूसा 450 होना चाहिए, 1000 रुपये था। हमारे 3 साल का प्रॉफिट वो ले गया 5 महीने में। तो ये विजिबिलिटी बनाना टेक्सटाइल में अच्छा लगता है, लूमों में अच्छा लगता है कि इतनी लूम इस कपड़ा देगी,
इतना ये होगा, इतना बिजली का बिल आएगा, इतना मुझे बचेगा। इसमें अल्लाह तवक्कुल है, बरकती काम है। एक साल नहीं बचेगा, दूसरे साल बच जाएगा, नहीं तो तीसरे साल तो बच ही जाएगा, क्योंकि उसमें से जो कच्चे लोग होंगे वो साफ हो जाएंगे। तो इसमें फिजिबिलिटी बनाना मेरे हिसाब से बस अल्लाह तवक्कुल काम किए जाओ तो प्रॉफिटेबल है। बहरहाल हादसा बहुत हैं इसमें, गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी कंसिस्ट ना होने की वजह से, और एक दूध का रेट प्राइस फिक्स किया हुआ है। मैंने डीसी को कहा था एक बार, डीसी से बड़ी बहस हो गई थी, तो मैंने कहा कि आप दूध हम इतने में बिकवाएंगे, डिस्ट्रिक्ट सिटी गवर्नमेंट होती है तो मैंने कहा आप कौन होते हैं दूध बिकवाने वाले, आप कोई चीज़ पर पाबंदी लगा सकते हो कि मुझे खली इस पाव मिल जाए, मुझे वो इस पाव मिल जाए सारा साल की एक फिक्स रेट पर, तो फिर आप मुझसे फिटिंग लो दूध। ये तो हम नहीं कर सकते हैं, ये तो उसका काम है। मैंने कहा सिर्फ एक काम कुछ सुन लो मेरा, जब मोलासिस होता है ना, शुगर मिलता है कचरा, वो मुझे फिक्स रेट पे दिला दो मार्च और दिसंबर तक, जो कि सिर्फ फीड का 3% डलता है। फिर इसने इधर उधर ऐसी वैसी से पूछा किसी ने कि मोलासिस फिक्स रेट कर सकते हैं, बोला छोड़ो शुगर मिल वाले तुम्हारी जान ले लेंगे, मतलब वो भी नहीं कर सकते हैं। तो जब तुम किसी चीज़ पे कंट्रोल नहीं कर सकते, एक हल्की सी चीज़ पर, फिर तुम दूध को क्यों पकड़ के बैठे हो? डिमांड सप्लाई में छोड़ दो, क्वालिटी में डिमांड सप्लाई में छोड़ी गई है, सब चीज़ छोड़ी गई है। कभी 150 होती है, कभी 250 होती है, कभी 300 होती है, कभी कोई 120 भी नहीं लेने वाला होता। तो डिमांड सप्लाई दुनिया में बेहतर निज़ाम है, इसलिए विजिबिलिटी का तो उसमें ना ही सोचो। लेकिन बेबी अगर किसी एक को करना हो तो थोड़ा सा शौक या वो दिलाने के लिए आप बताएंगे तो सही ना कि भाई इस तरह हो जाता है, इतना लीटर दूध निकलता है एक जानवर से एवरेज। देखो आपकी सारी आपके मैनेजमेंट पर डिपेंड करता है, और आपको अच्छे लोग जो दूध देने वाले हैं मिलने पर, अच्छे जो वाले हैं आपके पास जो काम करने वाले, सब बातों पर डिपेंड करता है। लेकिन मेरा अबाउट 30% प्रॉफिट होता है। चलिए ये नहीं तो उसका ये तो खैर आपने अच्छा बताया। मगर एक चीज़ और भी मुझे बताएं कि कुछ लोग हैं इस वक्त जो खालिस दूध बेच रहे हैं और डब्बे में भी है उनका डोर टू डोर डिलीवरी सर्विस दे रहे हैं। डोर डिलीवरी है, वो कौन लोग हैं? काफ़ी लोग आ गए इस तरह। ये सब फार्मर हैं, वो सब फार्मर ही हैं, लगभग 10-15 ब्रांड आ गए हैं मेरे हिसाब से। जी जी इसमें हम भी शामिल हैं। तो लेकिन ये कि वो इसलिए आ गए बेचारे कि उनकी ज़्यादातर ब्रांड रखे गाय के दूध के हैं, जी, तो उनका गाय का दूध बिक नहीं पा रहा है। भैंस का मिल के तो बिक जाता है, लेकिन गाय का दूध अलग से बेचना एक बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि आपके हमारे मुंह पर 70 साल से विस्कोसिटी और कलर नहीं मीट कर रहे हैं ना उसका। नहीं, वो भी सही है, लेकिन हमारा टेस्ट डेवलप भैंस का है, हमारे बाप दादा के टाइम से इंडिया से चला है। तो जल्दी वो ना, एक तो पतला दूध है गाय का, पीलापन है, हल्का सा नमकीन है, तो वो आपके मुंह पर, हमारे मुंह पर सब पे भैंस का दूध चढ़ा हुआ है, तो वो उनसे दूध बिकता नहीं, गायें उन्होंने रख ली हैं। और अच्छी बात है, गाय का दूध सेहतमंद है, वो इसमें बुरी बात नहीं है। भैंस के दूध की निस्बत गाय का दूध सेहतमंद है, पीना भी वही चाहिए। लेकिन मुसलमान तो मस्ती, सुस्ती और जबरदस्ती ये नहीं जाती मुसलमान की जल्दी। उसको टेस्ट है, भले हार्ट अटैक हो, लेकिन पीना 8 बेड का दूध है, मोटा दूध, इतनी मोटी मलाई जब होगी तब भी मैं वो उसको तो माइंडसेट यही है, माइंडसेट यही है कि ऊपर मलाई आएगी तो दूध ठीक है, वरना खराब है दूध। हमारी माओ बहनों के घर में यही फार्मूला है, गर्म किया मलाई नहीं बनी, कल से दूध नहीं लाना, दुकानदार चोर है। तो मम्मा जी गाय का दूध इसमें मलाई नहीं बनती, नहीं कल से दूध नहीं लाना है। और थोड़ा सा पीला भी है गाय का दूध, थोड़ा सा पिलाट मारता है, तो अजीब सी लोग नहीं पसंद करते हैं। अच्छा देवरा, एक चीज बताइए कि आपने अभी जो नेस्ले और दूसरे लोगों का जिक्र किया, ये इन्होंने दुनिया में ब्रांड बनाए हैं और ब्रांड की पीछे उनकी बड़ी रिसर्च भी होती है और बहुत सारी चीज़ें होती है। और हमारे यहाँ जो एक बहुत बड़ा फैक्टर है वो हाइजीन फैक्टर है, जिसकी वजह से लोग इसको लेते हैं और पसंद करते हैं। हमारे यहाँ आपके सेक्टर में जो फार्मर्स हैं जिन्होंने ये सब किया हुआ है, जिनकी 100, 200, 5000 और 10,000, आपके यहाँ हाइजीन पे कितना काम हुआ है और क्या क्या चीज़ें, किस तरह की इक्विपमेंट्स आप लोग इस्तेमाल कर रहे हैं? एक आप सुन लो कि आपके अभाव ज़्यादा सेटलमेंट है, आप ज़्यादा सेटलमेंट है। एक सवाल का जवाब देता चलो। अपने दादा ऑब्वियसली 5 जनरेशन ज़्यादा हेल्दी थी एज कम्पेयर टू करंट। आपको हाइजीन में उलझाया गया है। प्लास्टिक सोडा से धोता है मशीन को, इसलिए प्लास्टिक सोडा पेट में जाना बेहतर है या दूध गर्म करना बेहतर है? उसकी मशीन 3 बार धुलती है दूध पैक होने के बाद, प्लास्टिक सोडा से, डिटर्जेंट पाउडर से और गर्म पानी से, तब जाके उसकी लाइनें साफ होती हैं और वो दूध में सारा रेसिड्यू आपको आता है।
हाइजीन आपको उलझा दिया गया है। और जो दूध कहाँ से ले रहे हैं आपको पता है नेस्ले? उस दूध के टैंकर पे खड़े नहीं हो सकते, बेहोश होकर गिर जाओगे आप। वो दूध कोई 300 किलोमीटर 500 किलोमीटर दूर से दूध आ रहा हो, इस गर्मी में कभी दूध पहुंच सकता है? 400 किलोमीटर दूध, उसका एक भी फार्म नहीं है। नेस्ले के पास कुत्ती भी नहीं है अपने घर के लिए दूध के लिए। 40 गाय को भी बेच दी उसने नेस्ले ने सरसर फार्म पर। और इसने फार्म खोला था सरसर फार्म के नाम से, 2600 गाय इंपोर्ट की थी आज से 12 साल पहले, याद हो आपको। उसमें ब्रोसोलिसिस बीमारी आई थी कि जो अगर खुदा ना खास्ता उस ब्रोसोलिसिस बीमारी का अगर किसी औरत के हाथ पे जख्म होता और उसको दूध का कतरा भी लगता, उसका अबॉर्शन हो जाता। ब्रोसोलिसिस बीमारी आई थी इसके अंदर। उस वक्त मेरे बंदे उस फार्म पे ट्रेनिंग ले रहे थे, डॉक्टर वारिस साहब। मैंने कहा जिन लोगों ने क्या खेला हमसे, क्या खेल खेल रहे हैं हमसे। और ये सिर्फ नाम के शोषा हैं हाइजीन। और स्टेनलेस स्टील की मशीनें बड़ी खूबसूरत हैं, अंदर क्या है वो आप जाने। इनका मिल्क पाउडर दुनिया में फेंकने के जैसे देने पड़ते हैं, वो हमारे सारा गोल देते हैं। लेकिन हम लोग उन्हीं मशीनों को इस्तेमाल करके हम उनकी वो पेस्चराइज ना इस्तेमाल करें, वो केमिकल ना इस्तेमाल, लेकिन उन मशीनों को इस्तेमाल करके अपने हाइजीन स्टैंडर्ड्स को तो बेहतर बना सकते हैं ना। अभी लोगों में कॉन्फिडेंस जो नहीं है ना, उसको किस तरह बेहतर करें? हाइजीन को छोड़ दो, आपने घर दूध लाया, आपने गर्म की हाइजीन हो गई। पानी में उबाल के पीते हैं। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि लोगों को गाय या भैंस के बाद दूध तक आगाही ना दें। इससे जो वैल्यू एडेड चीज़ें जो दुनिया कर रही है, पनीर बना के अपना वे दे रही है, वैल्यू एडेड चीज़ों की तरफ अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है तो प्लीज़ वो दें, ताकि हम जैसे एक आम आदमी इंकरेज होके। आप चीज़ बना के देख लो, आपकी बिकेगी नहीं। आपको पड़ेगी 800,000 रुपये की घर में, तो 400 में दे रहा है कनाडा से यहाँ। एनालॉग चीज़, जाली चीज़, नहीं मुझे पिज़्ज़ा भी वही चला रहा है, मैकडोनल्ड भी वही चला रहा है, सब वही चला रहा है। मतलब मैं बहुत माजरत के साथ आप सबसे आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कुछ इनकरेजिंग बातें भी करें। देखिए नेगेटिव बताना बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमारा इस प्लेटफॉर्म पे आने का मकसद ये है कि जो इररिलेवेंट आदमी है उसको भी अट्रैक्शन और शाम पैदा हो स्पीड में। मैं झूठ बोलूँ आपको कि आप चीज़ बना लो, फेल हो जाओगे, 3 महीने में फेल हो जाओगे। मैं आपसे ये अर्ज नहीं कर रहा था, कह रहा हूँ एक बना रहा था कॉटेज चीज़ थोड़ी सी ओरिजिनल, शम्सो नज़ीरुद्दीन, उन्होंने भी तौबा कर ली। उन्होंने भी लानत भेज दी कि पाकिस्तान को कर लाया अपने सामने, हम कौन होते हैं खिलाने वाले? नहीं, ये कौन को शऊर ही नहीं, आप उसको बेचने जाओगे। असल चीज़ की पता ही नहीं है लोगों को, बस वो तो एक्सपोर्ट कर सकते हैं, कोई नीश मार्केट है। देखो बताओ आपको, मैं एक्सपोर्ट में मैंने पूछा था यूएसए के बड़ा शेरेटन में यूएस एम्बेसी पे बैठा हुआ था माइकल हेनी, तो मैंने कहा हमको एक्सपोर्ट की एक्सेस दें। बोला आपके दूध में जितना बैक्टीरिया काउंट है ना, हमारा कुत्ता भी वो दूध नहीं पी सकता। उसके ये बढ़ते शरीर में रिकॉर्ड मौजूद है। 50,000 बैक्टीरिया काउंट मानते हैं पीपीपी में, हमारे यहाँ मौसम के लिहाज से उसमें ज़्यादा बढ़ जाते हैं। वो एक्सेप्टेबल ही नहीं, आपसे नहीं लेंगे कभी भी। और बैक्टीरियल कंट्रोल नहीं हो सकता, माइक्रोबायोलॉजिकल कंट्रोल कभी भी आपसे नहीं लेंगे। देखो वो अपने मुफादात की जाएंगे, उनको आपसे मैंने इटली में कोशिश की थी मोज़रेला चीज़ के लिए, बड़ी बिल्कुल अलाउ नहीं किया उन्होंने। एक सवाल यार, देखिए सर्टिफिकेशन होती है जब कोई, अगर आप दुनिया में कहीं कोई चीज़ लेके जाते हैं, अगर आप उसको सर्टिफिकेशन कराते हैं, दुनिया में एजेंसीज हैं, उनके ऑफिस यहाँ पे भी हैं, तो आप भेज सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप कोई चीज़ बगैर सर्टिफाई किए नहीं भेज सकते। वो अपने मुफादात के खिलाफ आपसे नहीं लेंगे, उनके पास सरप्लस है दूध सबके पास, ये पूरी स्टडी कर लें आप। वो तो पाउडर बना के बेच रहे हैं। जब दुनिया में पाउडर क्यों बनता है, सारी दुनिया में मिल्क पाउडर 40 रुपये लीटर हो जाता है तो पाउडर बारे में आता है। हमारे तो पहले महंगा दूध, वो उन्होंने हाई प्रोडक्शन लेके आज भी 42 रुपये रेट अमेरिका में दूध का, निकाल लें इंटरनेट पे आप लोग, 42 सेंट होगा, 40 सेंट होगा। हम 40 सेंट में दे सकते हैं? क्या कर दें, यहाँ कोई फार्मर बैठा हो 40 सेंट में देगा दूध? 40 सेंट कैलकुलेशन क्या आ गई? मेरा ख्याल है 60 रुपये आएगी, होते हैं नहीं दे सकते आप, क्योंकि वो उन्होंने रिसर्च किए। हमने गाय भैंस को काट के हलीम खा लिए, टिक्के खा लिए, बिरयानी बना लिए, वो रिसर्च करते रहे 200 साल तक। 4 लीटर की गाय को 120 लीटर पे ले गए, तो वो हमसे बहुत आगे हैं। मैं तो यूएसए में जब गया, हमने ट्रेनिंग कोर्स लिया हमने, तो मुझे ऐसा लग रहा था हम 200 साल पीछे हैं, लेकिन जब आखिर में मैं उधर से निकला तो मैंने कहा 5000 साल पीछे हैं कम से कम। वो इतना आगे निकल चुके हैं, वो 120 लीटर पे जाके रिवर्स आ रहे हैं कि ये दूध अब 120 लीटर हो गया है, तो प्रेगनेंट होना भूल जाती है, लेट होती है, तो उसको वो वापस रिवर्स ला रहे हैं। हम अभी तक बढ़ाने की फिक्र में हैं, वो भी नहीं पहुंच पा रहे हैं जल्दी, और उस जेनेटिक साइंस तक पहुंचने में काफ़ी अर्सा लगेगा, हो जाए, पहुंच जाए शायद।
लेकिन हमारे यहाँ गाय का दूध पिया ही नहीं जाता है। ये फ्रेंडशिप डेयरी फार्म वाला सबसे बड़ा सिंध का फार्म था अब चौकी पर, उसने प्योरो के नाम, उनका बेटा उसामा था, बाप चचा थे परवेज अहमद साहब। मैंने कहा कैसे जा रहा है फार्म, उबेर फार्म से भी कुछ मालूम देते थे, मैं उनके पास चला गया एक बार, बोला यार बस होम डिलीवरी में मैंने कहाँ तक चिल ब्रेड रखी थी अपना होम डिलीवरी के लिए, थर्मोपोल वाली। मैंने कहा पहुँचे कहाँ तक सेल, बोला 700 लीटर तक सेल पहुँची। मैंने कहा प्रोडक्शन कितनी, बोला 17,000। तो बाकी दूध मेरे तो चंद सवाल थे उससे, बच्चे एम पास था, बहुत होशियार था वो। उसने बोला कि बाकी मैंने दूध क्या कर इंद्रो को दे रहे हैं। मैंने इंद्रो रेट क्या दे रहा है, बोला 65 से शुरू किया, 42 है रेट आज। उन्होंने बेच दिया अपना सेटअप। ये जब बंद हुआ इससे 6-8 महीने पहले की बात है, बोला 42 दे रहे हैं। और बोला दुख इस बात का है कि अगले जो 10 दिन के बाद जो देना होते हैं पैसे, वहाँ से नोटिस आता है इस दफ़ा आपको 42 के मिलेंगे, ये नहीं कि आपस में हम पे कर लें, कुछ कम कर लें, वहाँ से नोटिस आता है। तो मैंने कहा फिर काम क्यों कर रहे हो आप, लानत भेजो। बोला भेज ही रहे हैं, 6-8 महीने बाद भेज दिया मैंने। देखो वो उसको मैंने क्या बोला, मैंने कहा कुत्ते को चॉय कर, गाय की चॉय करके आप कुत्ते को दूध पिला रहे हो। तो उसमें एक और हुआ कि ये जो उन्होंने 700 लीटर बेचा, तो मैंने कहा ये तुम्हारा बढ़ क्यों नहीं रहा। मैंने एक सवाल इससे पूछा, गाय का बढ़ क्यों नहीं रहा आपकी से, जितनी मेहनत करते हो इंटरनेट पे इधर उधर, कोई चीज़ बाकी नहीं थी इन लोगों ने ना की हो। बोला हमारे 100-150 गाहक बढ़ते हैं हर महीने, 100-150 टूट जाते हैं। तो मैंने कहा आपने उनसे फीडबैक लिया कि क्यों टूट जाते हैं आपके गाहक। उन्होंने बोला कि आप पानी मिलाते हो। तो मैंने कहा वो तो मैं कसम खा सकता हूँ, अरबपति लोग हैं, उनको क्या जरूरत पड़ी है 700 लीटर के पानी। मैंने कहा आपका कसूर नहीं है, दूध ही पतला है गाय का, तो वो हमारी घर की माएँ बहनें समझती है कि पानी मिला लो, आपका भी कसूर नहीं, उनका भी कसूर नहीं है। वो दूध नहीं बेचा बेचारे का, बड़ी कोशिश की। आप बोलते हो ना रिसर्च हाइजीन सब कुछ नहीं किया। मिल्किंग पार्लर खाली इसका वो कॉस्मेटिक का लगा हुआ था 2.5 करोड़ रुपए का, स्टेट ऑफ द आर्ट प्लांट। ऐसा पाकिस्तान में इतना निशात के पास है ना, सफायर के पास है ना किसी के पास है। और ये बहुत काबिल बंदा था, फ्रेंडशिप डेयरी फार्म वाला, दोनों बेटे भी माशाल्लाह बहुत ही होशियार, वालिद साहब ने इसके चचा भी बहुत खुले दिल से पैसा लगाया था। लेकिन मुसलमान की वही ना मुसीबत थी, ये गाय का दूध जल्दी एक्सेप्ट नहीं कर रहा है हमारा जो कंज्यूमर है, वो उसकी वजह जहर खा लेगा, नेस्ले का फिलावट करके दे देगा, वो खा जाएगा, लेकिन यहाँ से ओरिजिनल गाय का दूध नहीं ले लेगा। सुनील भाई थोड़ी सी बात पूछनी है। हाँ बताओ। ये लोग सारे फार्मिंग करना चाह रहे, कुछ काम करना चाह रहे। आप जितनी बात आपने बताई तो डरा दिया। हाँ। ये लोग तो अब काम नहीं करेंगे, पहली बात। मतलब कोई तरीका ऐसा बताए ना जिससे ये थोड़ा सा बिजनेस करे या कोई काम करे। जैसे भी आपने एक पहले बात बोली कि भैंस हम लोग ने डाली, हम पानी नहीं मिला है, चल नहीं पाए, मैं भी आप ही के साथ था, हम पानी नहीं पिला पाए, चल नहीं पाए, आपने गाय डाली, गाय का हम अलग दूध बेचें तो वो सस्ता बिकता है, और भैंस का अलग दूध बेचे तो महंगा बिकता है, तो वही शैतानी आ गई, पहली बात। दूसरी बात ये कि हमारे एटमॉस्फेयर में अगर हम गाय रखें तो ज़्यादा सर्वाइव करती है बनिस्बत भैंस के, ये तो आप भी समझते हैं, और अच्छी भी रहती है, मतलब खराबियाँ भी कम आती हैं, राशन में भी कम रहती है। तो कोई ऐसी बात बताएं कि लोग कुछ काम करें, जैसे एक सॉरी आप समझे की बात, मैंने बोला था ये 50-50 रख ले तो मेरी एक छोटी सी बात सुनो, जैसे हम आपने एक बात की कि इसके साथ हम कुर्बानी वाला जानवर रख लें, उससे हमको जैसा है कि बीसी पड़ जाती है, एक वक्त में मिल जाते हैं पैसे तो हम कोई काम कर सकते हैं। इसी तरह हम फैटिंग का काम कर रहे हैं, उसके बच्चे बचाने की कर, तो ये थोड़ी सी बात मैंने बताई ना पहले आपको, सब बात बताई मैंने कहा फैटिंग का शोबे बदली, शोबे थोड़े निकाले। हाँ, मैंने वैल्यू एडेड वाली की बात करी तो यही थी कि एक्शन चाहिए। वैल्यू एडेड पे आप पैकेट में दूध निकाल के बेच के देख लो, बिकता है आगे बढ़ जाना। मैं एकदम जैन भाई एक छोटी सी बात मैं भी करना चाहूँगा कि आजकल मतलब पहले हम लोग जो नेचर के ज़्यादा करीब थे, गोरों ने हमें पेस्टिसाइड और ये केमिकल्स और इन सब को ला के हमें हर चीज़ों में इन्वॉल्व किया, प्रोडक्शन बढ़ाई, ये किया वो किया। लेकिन अब दुनिया फिर नेचर की तरफ जा रही है, और ऑर्गेनिक आपको पता होगा दुनिया में ये बहुत बड़ी एक फील्ड है इस पे काम हो रहा है। हम नेचुरली आप जिन इस पे काम कर रहे हैं, मुझे अंदाज़ा लग रहा है कि शायद ये प्योर नेचर पे काम हो रहा है और ये ऑर्गेनिक है। अगर आप जो वैल्यू एडिशन की बात कर रहे हैं ना, अगर इसी चीज़ को
ऑर्गेनिक सर्टिफाइड करके चीज़ बना के आपकी यहाँ नहीं बिकेगी, लेकिन दुनिया आपकी चीज़ ऑर्गेनिक के जो प्राइस हैं इस वक्त 1:4 के हैं। एग्जैक्टली। अगर आप वो बेचेंगे, आप ये बताएं कि इसको हम किस तरह इन चीज़ों को कर सकते हैं, क्योंकि सिर्फ एक सर्टिफिकेशन की ज़रूरत है आपको और कुछ नहीं। कोई सक्सेस स्टोरी नहीं है ऐसी पाकिस्तान में। या फिर तो वो कोई ना कोई तो पहली दफ़ा आएगा ना। फैंसी फैब्रिकेशन कर दी जाए। देखिए मार्केटिंग, दुनिया मार्केटिंग पे चल रही है सारी। देख लें, ट्राई कर लें। मैं इसके कभी तक मेरा दिल नहीं मानता इसको। ये क्या चीज़ नहीं मानता कि हम नेचर के हम नहीं, हम बेचें। नेचुरल हैं या नहीं है? नेचुरल है काफी। अगर हम नेचुरल हैं तो अच्छा हम सर्टिफाई करा सकते हैं इसको। नहीं, इतने नेचुरल भी नहीं है। देखो ना, आपका चारा आता है, ऑर्गेनिक फूड का आप नहीं जा सकते पार्सन में। ऑर्गेनिक फूड से वो, ऑर्गेनिक फूड से मुराद वो है कि आप जो सब्ज चारा खिला रहे हो उसमें 10 साल तक यूरिया DAP ना डली हो, पेस्टिसाइड ना हुआ हो उस जमीन पर। तो आप जो 100-150 या 200 भैंस वाला फार्मर है, वो तो ये सारी झंझट नहीं पाल सकता। वो तो मार्केट से लेगा ना, ग्रीन फोडर या पाम खली या जो भी XYZ है, उसको ये चीज़ आ ही नहीं सकती। जो उनकी फुलफिल रिक्वायरमेंट है वो तो बड़ी सख्त है। वो ज़मीन जो क्वारी हो बाबे आदम के दौर से, हाँ, उसको ये है कंडीशन ऑर्गेनिक की, उसमें फसल लगाओ तो उसमें आप फसल निकालो जिसमें कोई चीज़ यूरिया DAP का शायबा तक ना हो और पेस्टिसाइड का, तो वो आप उसके लिए होगा। पर आपको 4000 रुपये किलो दूध पड़ेगा, फिर आप छोड़ सकते। मुमकिन नहीं है कई फर्जी बातें करना, आप देखना। हमने सब इंक्वायरी की, हमने भी आप जो पूछ रहे हो 10 साल पहले इंक्वायरी। अच्छा, और जो शहबाज शरीफ ने पंजाब में कॉन्सेप्ट दिया था कट्टे पालने का, वो वाला काम यहाँ पर क्यों नहीं हो सका, और हो सकता है तो उसकी क्या बेनिफिट्स या फिजिबिलिटी या ड्रॉबैक्स है? मैं कट्टे पाल में पंजाब में बहुत करीब से देखा। देखो, पंजाब में ज़रूरी एरिया, ज़राअत की ज़मीनें बहुत लोगों के पास है। कराची है लैंडलेस फार्मर, आधे एकड़ में बेचारा बैठा हुआ, एकड़ बैठा हुआ। हाँ, अगर आपके पास ज़मीन है ग्रीन फोडर उगाने के लिए, बिल्कुल आप कर सकते हो। पंजाब पूरा सरसब्ज है और हर एक के पास कुछ ना कुछ 5-10 एकड़ ज़मीन सबके पास है। कट्टे पाल भी कर रहे हैं, शुतुरमुर्ग की फार्मिंग भी कर रहे हैं। 10,000 पे नसीम सादी साहब ने सब्सिडी भी दी 10,000 पैसे, फिर बाद में कैंसिल हो गई वो। तो वो एग्रीकल्चर एरिया होने की वजह से उनको एक बेनिफिट है। आप भी कर सकते हो अगर एग्रीकल्चर है। आप यकीन नहीं आएगा, मेरे को 1800 पार्टियाँ पली हुई हैं अभी भैंस के बच्चे, पूरे पाकिस्तान में दावा किसी के पास नहीं है। तो इसलिए मैंने पाली कि मेरे पास जरा 800 मन घास रोज का अपना है, बाहर से खरीद के मेरे फिजिबल नहीं है मेरे लिए। इसकी सूरत फिजिबल नहीं है कि मैं ट्रक में मंगाऊँ पेट्रोल वाला से 80 रुपये का घास, 90 रुपये खर्चा आता है लाने का। हाँ, अपनी और 12 घंटे पुराना हो जाता है घास, उसमें तवाने भी नहीं रहती जो एनर्जी। तो आपके पास अगर अपनी ज़मीन है, आप जो भी उगा सकते हो, 10-20 मन 50 मन उतने पाल लो, बहुत अच्छा नफा है। घास है अपना, कॉटन लगाने से, गंदम लगाने से, चावल लगाने से 10 गुना अच्छा नफा है इसमें। कि आप ज़मीन से गोश्त उगाओ, ऑस्ट्रेलिया में कहते हैं ज़मीन से गोश्त उगाओ। इसकी फिजिबिलिटी आपके पास से मिल सकेगी? बिल्कुल दे दूंगा मैं। खाली ज़बानी फिजिबिलिटी क्या, लंबी चौड़ी इंग्लिश बोलनी नहीं होती, सिर्फ काम करना होता है। मैं बता दूँ टिप्स, ये पाल लो, ये घास लगा लो, आपके पैसे बन जाएंगे। इसमें कौन सा इसमें आती बात? मतलब ये इनकरेजिंग एक पॉइंट आया इस तरीके की कोई और चीज भी अगर हो, ये है, ये बोलता ना, आप ये पाल सकते हो, लेकिन अगर ये ऑर्गेनिक करना हो, ये बहुत मुश्किल काम है। हो गए, लेकिन कौन करेगा, कौन करेगा, घंटे बांधेगा, उससे इंतजार करो। अच्छा, एक सवाल मेरा है, आपने बताया कि जो दूध यहाँ पर ये दे रहे हैं ऑयल वाले या नेस्ले वाले या दूसरे, इसमें वो केमिकल्स और पता नहीं क्या क्या देते हैं, में जहर डाल रहे हैं। बिल्कुल यही सारा फार्मूला वो अमेरिका और यूरोप में भी अप्लाई करते हैं। उनको लोग हमसे ज़्यादा हेल्दी हैं, उनसे ज़्यादा औसत आपने देखा ये फार्मूला अप्लाई करते हैं, मतलब बताते थे कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उनके, और वो नहीं भाई मेरे नहीं करते हैं। आप किधर बैठे हो, उनके यहाँ बिजली जाती नहीं है, उनकी दूध, उनके फार्मर से दूध खरीदते हैं डायरेक्ट। उनके इतने सख्त चेक है, इसका तस्वीर भी नहीं कर सकते। फार्म से दूध निकलता है मिल्किंग पार्लर के जरिए, मिल्किंग पार्लर के जरिए सीधा बगैर आंख नजर पड़े पाइपलाइन के जरिए चिलिंग प्लांट में चला जाता है, अंडरग्राउंड 1,00,000 लीटर है या 60,000 लीटर है, वहाँ से सक होता है, सीधा टैंकर में चला जाता है। दूध की रोशनी भी नहीं लगती उसको। ये स्टैंडर्ड, यहाँ स्टैंडर्ड है। ये यहाँ तो ग्वालियर से अकबर गुज्जर दे रहा होता है उधर से अपना कोकाड़ा से 1.5 लाख लीटर वॉशिंग मशीन में बना के नेस्ले को, और उसका फॉर्मूला देने वाला भी नेस्ले, उसको फॉर्मूला देने वाला भी नेस्ले। मैं कह रहा हूँ ना कि बस वो भाई उनके अपने बड़े सख्त स्टैंडर्ड है। मैंने देखा है उनको उधर जाके, एक पार्लर के बगैर और तो चॉइस नहीं हो सकती, और 4 सेंटीग्रेड से कम और इससे ज़्यादा खतरनाक है इसमें यूएसए में
कि अगर मेस्टाइटिस हो जाता है, जैसे भैंस गाय के थन में पीप या खून आ जाता है, तो उनके मिल्किंग पार्लर में ACR लगा हुआ है, ऑटोमेटिक कोलेस्ट्रॉल मोड। जैसे ही एक कतरा पड़ेगा उस पर मेस्टाइटिस दूध को बाहर फेंक देगा, मशीन दूध को बाहर फेंक देगी, ज़ाया कर देगी, अंदर नहीं जाने देगी दूध के टैंक के अंदर। ये हम 500 साल भी नहीं कर सकते यहाँ अभी आइंदा। तो उस पेशेंट को छोड़ दो आप। अब अपना हमारा देसी तरीका जो है दूध का, खुदा की कसम खा के कहता हूँ सबसे बेहतर दूध है दुनिया के अंदर। अब कंटिमिनेशन जो थोड़ी बहुत एयर की ये वो आप गर्म कर लो, दूध खत्म हो जाती है वो। मेरा एक सवाल है यहाँ पे, जो आप ये बात कह रहे हैं कि खुला दूध और बॉयल करके, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक बाकायदा एक कानून बनाया है कि इस पंजाब की टेरिटरी के अंदर आपको 2021 के बाद गवाला सिस्टम या लूज मिल्क नहीं पैकेट में मिलेगा। पास्चराइज्ड। हाँ सुना है मैंने। तो उसके हवाले से आपकी क्या राय है, क्योंकि ये डेयरी फार्मिंग और उसके बाद फिर खुला दूध जो गवालों के जरिए हमारे पास आता है, और हम आए रोज़ देख रहे होते हैं कि जो एडल्ट्रेशन कंटेमिनेशन, एक तरफ नेस्ले एंग्रो तो आपने काफ़ी वजाहत कर दी जो वो कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो लूज मिल्क बेचने वाले इतना कुछ कर रहे हैं, जो हमें वो तो चलें जो चीज़ डाल रहे हैं वो लिख भी रहे हैं बाहर पैकेज के ऊपर, और जिस प्रोसेस के ज़रिए वो प्रोडक्ट बना रहे हैं वो प्रोसेस भी लिखा है। और दुनिया में ऐसी बात नहीं है कि ये वायबल नहीं, यूरोपियन यूनियन ने इसको बाकायदा अप्रूव किया हुआ है, पूरी दुनिया में पाउडर मिल्क भी सेल हो रहा है। लूज मिल्क, सुन प्लीज़ मेरी बात सुनिए, लूज मिल्क के ऊपर पाबंदी, लूज मिल्क आप सेल नहीं कर सकते दुनिया में, सिर्फ पास्चराइज्ड मिल्क सेल कर सकते हैं। टी वाइटनर है तो वो लिखा हुआ है टी वाइटनर, मतलब वो तो हमें लिख के बाकायदा इंग्रेडिएंट्स ऊपर लिखे होते हैं, इंस्ट्रक्शंस दी होती हैं कि इसको इतने टेम्परेचर पे रखना है, आपने स्टोर करना है, शेक करके पीना है, जैसे भी करना, सारी चीज़ें पैकेज के ऊपर लिखी होती हैं। लेकिन जो ये लोकल सिस्टम से गवालों के जरिए, डेयरी फार्मर्स के जरिए हमारे पास आता है, उसका तो हमें पता भी लगता है उसमें पानी भी साफ है या नहीं साफ डाला होगा, उसमें कौन कौन सी ये देखो आप टीवी के एडिटर से आप रोक में आ गए, उसके पे गंदा पानी डालते हैं गवाले, आपको ये दिखाया गया ना, आपने कबूल कर लिया उसको। सुनो अक्ल अल्लाह ने दिए, सुनो गंदा पानी डालेगा दूध फट जाएगा, ये सेंस है कि नहीं इतना लोगों में? और दूध वाला गंदा पानी क्यों डालेगा? अगर डाल रहा है पागल है, गंदा पानी फट जाएगा दूध। देखो ये आपको हमको पढ़ाया गया, हमारे जहन माउफ कर दिए गए कि वो तो गंदे हैं, हम सही हैं, ताकि आप हमसे लें। और दूसरा एक आप अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं। देखो जिस दुकान पर 60-70 मन दूध बिक रहा है वो मिलावट नहीं करता लगभग, ये समझ लो बात आप। जो 10 मन बेच रहा है उसका मैं नहीं बोल सकता। आप अपनी सेहत के लिए खुद जरा चल के घर दूध देने ना आए, मैं खुद जाके ले लूँ, या 100 मन दूध बिक रहा है। इसकी मिसाल आप बहादुराबाद में सियालकोट मिल्क शॉप है, डिफेंस में राहत मिल्क शॉप है, निज़ाम मिल्क शॉप है नर्सरी पर, इनके 100 मन दूध बिकते हैं। उनको पागल कुत्ते ने काटा है कि मिलावट करेंगे वो। भाई आपकी बात को थोड़ा उसकी बात में नहीं चढ़ो कि उसने गंदा दूध डाला और ये अपना नहर का पानी डाल दिया, वो पागल में फट जाएगा दूध। आपकी बात को सेकंड करता हूँ। आपके 52 एकड़ पे कोयटा दरबार पे भैंस कॉलोनी में मेरे सब रेगुलर विजिट्स हैं। मैंने आज तक अपनी आंख से किसी फार्म पे नहीं देखा बाड़े में कि उसने दूध निकालने के बाद कुछ भी मिलाया हो। टब में डाला सारा दूध, बेशक भैंस का और गाय का, आया बड़े टब में, वहां से सिर्फ उसने डोंगा फेरा और उसके बाद डोल में भर के सीधा रवाना। अपनी आंखों देखी बात है, कहीं मैंने कराची में सबसे ज्यादा अच्छा सिस्टम है दूध का, कराची में पूरे पाकिस्तान में। बिल्कुल सही बात है। 1 घंटे की मुसाफत में लांडी है, बिल्कुल चारों तरफ आपके भैंस कॉलोनी है। बिल्कुल ऐसे बात यह है कि ये भाई ने भी बात जो की वो किसी हद तक उस तरह के जो लिख दिया वो कर दिया, लेकिन लिख के जाहिर भेज दिया, उसका मसला नहीं है। बात यह है कि हमारा सिस्टम है, हम लोग ये खुद खराब कर रहे हैं। इसमें एक ही हाल है, जब आपकी इजाज साहब से बहस हो रही थी ना कि रेट के हवाले से, देखिए प्रोडक्शन लेवल पे इनको रेट नहीं मिलेगा तो आगे होलसेलर और आगे रिटेलर को सबसे ज़्यादा जो मसला वो है कि इनके रेट पूरे नहीं होंगे तो वो लाजमी कोई एडल्ट्रेशन करेगा, कोई पानी डालेगा, कुछ करेगा। मैं रिटेलर हूँ, मेरी अम्बाला के नाम से दुकान है, ठीक है सर। बात यह है कि हमने हर फॉरम में ये बात उठाई है, कल भी अभी शर्वानी साहब से, लेकिन कोई रेट देने में इनपुट में कोई कंट्रोल नहीं है, आउटपुट में कहते हैं हमें कह रहे हैं कि आप 4 रुपये में बेचें, 3 रुपये की शॉप पर थैली और रबड़ी लग जाती है, तो 1 रुपये में हम क्या दुकान लेबर क्या करेंगे? लेकिन ये करना भी नहीं चाहते, और हमारा जो माशरा है ना ये भी बस आंखें बंद करके पीछे चल पड़ता है। अब मजबूरी ये है कि अब इन्होंने ये कर दिया कि जी ठीक है, जो 1 रुपये में बढ़ाता है ना, अब मुझे एक चीज़ मिली 94 रुपये की रही है,
तो मैं भाई उसको कैसे 94 में दे दूँ, मुझे 1 रुपये में नहीं दे सकता। अब मैं लाभ वाला बढ़ाऊंगा तो मेरे पे जुर्माना होगा। मैंने खुद लाख रुपये तक जुर्माना भरा, तो भाई मैं सोचूंगा कि यार मैं कोई लस्सी बेच लूँ, पानी वो बेच लूँ, इसको थोड़ा कम बेचूँ। तो मतलब कहना है कि ये इससे एक ही मसला है कि या तो लोगों का कोई विजन भी सही हो जाए और ये रेट आपको भी मिले, डेयरी फार्मर को, जो पहुँचाने वालों को मिले, तो ये 4 घंटे में घर पे दूध पहुँच जाता है। और इससे अच्छा सिस्टम पूरे पाकिस्तान में नहीं है। सबसे अच्छा दूध कराची से अच्छा दूध पूरे पाकिस्तान नहीं है, ये आपको देख के दे सकता हूँ। अब ये है वो जी इसमें पानी डाल दिया, इसमें वो आता है कार्टून आता है इनका मिल्क पैक वालों का, ना मिल्क पैक वालों के सेम काम है जो सेफ गार्ड के साबुन के लिए इन्होंने किया है जरासीम के ऊपर। हाँ। उसी तरीके से दूध के मायार को बुरा दिखाकर इन्होंने डाइवर्ट किया है। आपके ब्रांड का जो आप जो फ्रेश मिल्क स्पार पे दिया है हमने। और एक डे फ्रेश जो है वो किसका? वो डेयरी लैंड वालों का। डेयरी लैंड दाबेजी से आता है, वो काऊ मिल्क है, ऑस्ट्रेलियन काऊ। ये जो एक गाय का दूध का जो इशू है इसमें हमारे यहाँ नहीं कबूल करते, जैन कबूल नहीं करता। अवेयरनेस पैदा की जाए अगर सर इसमें देसी गाय का क्या फार्म में जाएगा तो फर्क है वैसे इसमें देसी गाय का जो जायका या कलर है या स्मेल है, और जो हमारी ऑस्ट्रेलियन जो हमने की है उसमें जो क्या होगा? ऑस्ट्रेलियन गाय का दूध बढ़ जाएगा। अच्छा, सब कंपनियां वही लेती हैं, उसी को प्रोसेस करके बेचती हैं। D2 एक केमिकल है जिससे कैंसर प्रूफ दुनिया में है, वो ऑस्ट्रेलियन और अमेरिकन गाय में D2 है। नहीं, वो जो आपने कह रहे हैं हमने जीवन को व्यवहार किया, तो वो आपने देसी गाय में रखा था। देसी गाय में उससे सेमी क्रॉस हो गया ना, प्रोडक्शन बढ़ गई उसकी। सेमी क्रॉस हो गया, बढ़ गया। साहिवाल में रखे चाहे चोलिस्तान में रखे चाहे देश के हवाले से लोकल बेहतर है। आधा देसी आधा विलायती हो गया ना। ये पंजाब में जो साइलेज विभाग के नाम से बात बन रही है, उसके मुताबिक आप क्या कहेंगे? बहुत अच्छी चीज है। अगर वो सही पैक हुई है, उसमें फर्मेंटेशन सही है और उसको डिटॉक्साइज नहीं हुई तो सोना है वो। तो अगर डिटॉक्साइज हो गई है तो उससे बड़ा जहर कोई नहीं है। अच्छा, वो धूप में जो एक्सपोज हो रही है उससे फर्क नहीं पड़ता उसका जो ना बंडल है? ना, उसमें 4-6 लाइनें लगी हुई है प्लास्टिक के ऊपर, वो उसको असर नहीं। लेकिन अगर एयर चली गई अंदर, चूहे ने कुतर लिया या कौवे ने चोंच मारी या गैलरी खाती है उसको खुशबू मकई खुशबू मिलने के लिए, वहाँ से आधा इंच पे फट गया, 1000 किलो का देगा आपका, वहाँ से हवा दाखिल हो गई, उसमें फर्मेंटेशन शुरू हो गया। वो एक हमारे दोस्त हैं फार्मर, उसका एक ही रात में आधा दूध हो गया था। अगर 300 मन था तो 150 मन था सुबह। उसने ये ध्यान नहीं दिया उसके कि वो गाय हो गई थी, साइलेज उसने खिला दी लेबर ने रात को, और उसके इलाज करने के लिए वो 10-20 लाख रुपये खर्चा अलग हुआ उसका, अंदर से वो हो जाती है, तेजाबियत हो जाती है अंदर। तो साइलेज बहुत अच्छी चीज़ है, सही तरीके से खिलाई जाए, सही तरीके से प्रॉपर की जाए। अब साइलेज कराची वाले नहीं बना सकते क्योंकि वो वहाँ से आप तो सबकी कटिंग के साथ आ रही है 1000 किलो की पैकिंग आ रही है, 350 किलो की पैकिंग आ रही है, प्लास्टिक पैकिंग। लेकिन पंजाब में मेरे दोस्त हैं, वो उन्होंने अपना खड्डा करके अपना डंप करके अपना बनाते हैं, उनकी साइलेज बिल्कुल प्रॉपर थी। तो 70-80 फुट खड्डा करके 20 फुट 12 फुट गहरा करके 20 फुट चौड़ा करके इसमें तकरीबन 250 मन आ जाती है। उसको फिर पूरी अंदर से प्रेस करके प्लास्टिक करके सब जगह पर पंजाब में वो। लेकिन अब हम लोग कराची वाले मजबूर हैं कि 350 किलो की बेल लें, 1000 किलो की बेल लें, और 1000 किलो की आप बेल लेंगे तो आपके फार्म को उतरेगी कैसे? सर वो बहुत सस्ती पड़ती है। नहीं, 1000 किलो की फार्म उतारोगे कैसे आप बेल? चेन पुली लगानी पड़ेगी और क्या क्रेन लाओ तो उतरती, वरना नहीं उतरती। क्रेन कितनी की पड़ेगी, कब मिलेगी? मसाइल हैं सब, लेकिन है अच्छी चीज़। आपका दूध आम स्टोर पे बेचते हैं या क्या करते हैं आप? हमारा दुकानों को, हमारा तो बहुत ज़्यादा है, मिडिल मैन को दे देते हैं। मेरा अक्सर ये मिडिल मैन को देकर आगे हो जाने से पूरा दुकानों को देता है 20 मन 10 मन का। तो क्या रेट आप वो बेचते हैं या हम लोग 3280 रुपये में देते हैं मन। तो किलो 80 रुपये 60 रुपये ऊपर लेता है मिडिल मैन। वो आप क्या गाय और गैस दोनों मिला के देते हैं? गाय भैंस मिला के। और आपका तो पूरे साल की बंदी होती है, बंदी का रेट होता है 1 जनवरी से 31 दिसंबर तक। ओपन मार्केट बेशक 5800 रुपए में पहुंची है, उससे हमारा वास्ता है। आप घरों में सप्लाई भी करते हैं? अभी कुछ शुरू किया है, होम डिलीवरी शुरू किया है।
पैकिंग किस तरह की होगी? 100 जानवर से स्टार्ट करना चाहता है तो उसको कितनी ज़मीन रिक्वायर्ड होगी चारा उगाने के लिए? चारा उगाने के लिए 16 आप जो दूध देते हैं, जो सप्लाई करते हैं, किस रेट पे देते हैं? हमारा 90 रुपीज़ है गाय का दूध गाय का दूध और 120 रुपये भैंस का है, 120 रुपये। प्योर भैंस का, कोई क्वेश्चन नहीं। पैकिंग किस तरह की होती है? 1 लीटर की पाउडर पैकिंग। ये कहाँ मिलता है सर आपको? आपका प्रोडक्ट कहाँ अवेलेबल है? स्पार कंपनी है जो सिंध डेयरी तो नहीं है? सेल डेयरी स्पार। अब मैं प्लीज माइंड नहीं हाँ यही कीजिए, बोलो मैं हकीकत बता रहा हूँ कि दूध लेके आया हूँ, उबाला है, फट गया दूध। ये सही दूध सच्चे दूध होने की निशानी है। पहले ही कहा था दूध फट जाना चाहिए। अगर मैं केमिकल डाल दूं, मैं आपको गारंटी देता हूँ 365 दिन नहीं फटेगा आपका दूध। प्रिजर्वेटिव ऐड हो जाएंगे। मैं प्रिजर्वेट कर दूं 365 दिन धूप पे नहीं पड़ेगा। उसने ठंडा भी रखा स्टोर में, या हमारे ऐसे कम ठंडा किया, या आपने फौरन बॉईल नहीं किया, लाजमी पड़ना। तो आपने 2 घंटे लगा दिए वहाँ से स्टोर से निकल कर घर पहुँचते बॉयल होते होते, तो उसके फटने के चांस है। और ये सही दूध की निशानी भी यही है। नेस्ले को आप रखते ना धूप में, यूएसटी को 6 महीने तक नहीं पटेगा। अच्छा सर, एक सवाल और है कि आप एक दरमियान मेरी एक छोटी सी दरख्वास्त, हमने यहाँ पे चाय का इंतज़ाम किया है लोगों के लिए, और जमील भाई से का शुक्रिया भी कि वो तशरीफ़ लाए। और अगर एक छोटी सी दरख्वास्त हो लेते हैं, नमाज के बाद अगर वो कुछ लोगों को थोड़ा सा टाइम दे सकें तो लोग बैठ के थोड़ी सी गप मार लेते हैं। इनफॉर्मल हम इस तकरीब का इंतज़ाम कर लेते हैं, और लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि वो तशरीफ़ लाए, और जमील भाई का भी बहुत बहुत शुक्रिया। शकील साहब हमने एक छोटा सा उनके लिए शीट का इस्तेमाल किया है, तो वो उनको पेश करते हैं। जमील भाई आप आगे रखिए। चाय कौन से दूध की है? चाय जो है वो करण की तो नहीं है, बस ये बता दें। यहाँ मसला आ गया। नहीं, शिकिल में टर्न कर दीजिए। टर्न कर। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अब चाय पता नहीं कौन से दूध की है। हाँ जी, अजान भी हो गई।